अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं साहिल अकबर, घांसी बाज़ार लीडर, ये पुराना नुमाइंदा कॉरपोरेटर। पुराने पुल सिटी कॉलेज से पुराना पुल जाने वाली रोड पर एक गाड़ी लोडेड गाड़ी डिवाइडर को लग के पलट गई थी। इतला मिली कि फला ऐसा हुआ तो मैं फ़ौरन स्पॉट पे आया। स्पॉट पे आके बहादुरपुरा ट्रैफिक पीएस, लाइन ऑर्डर पीएस पूरा से बातचीत हुई। अब क्रेन लग के गाड़ी पलटने वाली है। दो किरण लगा के गाड़ी पलटा रहे हैं। बड़ी गाड़ी फुल लोड वाली, और इतनी ट्रैफिक है, बहुत ट्रैफिक थी रोड पे, पूरी साफ। नहीं, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, खाली ड्राइवर अंदर बैठे हुआ था। नुकसान हो रहा 50-60 हज़ार का मीडिया वालों से लेके दीजिए। वो भाई का बेटा अच्छा कर रहा है काम। कहाँ पे सुखा डस का काली खांसी है साहब।